बच्चे इसके अंदर अम्ल है यस सर। और ये जिंक का टुकड़ा हम इसके अंदर डालने वाले हैं और देखते हैं रिएक्शन कैसे होती है। तो इसको डायरेक्ट नहीं डालना है, साइड से डालना है। कैसे डालना है? साइड से और हाथ एकदम से हटेगा। इसको जूम करके दिखाओ, यहाँ से देखो रिएक्शन हो रही है। यस सर। दिखाई दे रहा है? और कुछ निकल रहा है ऊपर से, थोड़ा पास में आके जूम करो। एक गैस निकलती हुई नजर आनी चाहिए। आ रही है नजर? नजर आ रही है गैस? चेक कर लेते हैं इस गैस को चेक कर लेते हैं। आवाज आई? यस। पॉप साउंड, दैट इज पॉप साउंड। आई थी आवाज या नहीं आई? यस। सबको आई? हाँ भाई कैप्चर किया है नहीं? यस।